पांडा और सुंदर चिड़िया की कहानी। घने जंगल में एक शांत और दयालु पांडा रहता था। एक दिन उसे एक सुंदर रंग बिरंगी चिड़िया रोते हुए दिखाई दी। चिड़िया बोली, मेरे पंख भीग गए हैं, मैं उड़ नहीं पा रही। पांडा ने तुरंत अपनी बड़ी छतरी उठाई और उसे बारिश से बचाया। पांडा की गर्माहट से चिड़िया खुश हो गई। उसके पंख सूख गए और वो फिर आसमान में उड़ने लगी। जाते जाते चिड़िया बोली, सच्ची दोस्ती वही है जो मुश्किल में साथ दे। वीडियो अच्छी हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।